आज मेरी है कराची की ट्रेन और मैं यहाँ से जाऊँगा। अभी थोड़ी देर पर तक मैं वेटिंग एरिया में वेट कर रहा हूँ ट्रेन का। ट्रेन को भी काफ़ी देर थी तो मैंने कहा थोड़ी वेटिंग एरिया में वेट कर लें। उसके बाद यार मैं थोड़ा सा व्लॉग नहीं बना सकता हूँ। उसके बाद हम पहुँच गए रोड़ी जंक्शन पर। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, सिर्फ रोड़ी जंक्शन पर पहुँच गए हैं और काफ़ी अच्छा माहौल है माशाल्लाह से। ये ग्रीन लाइन भी आ रही हैं जा रही हैं और मेरा ये ज़िंदगी का पहला एक्सपीरियंस था ट्रेन का और मैंने ये ट्रेन का सफ़र बहुत अच्छा गुजारा है। और मैं दिखाता हूँ कि हमने एसी वाला रूम लिया था और काफ़ी कमाल था यार। मैं थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए बाहर आके बैठ जाता हूँ बार बार। तो बाकी यार ट्रेन का सफ़र जो है बहुत अच्छा लगा है। क्या आपको कैसा लगा है?